और गुड मॉर्निंग गाइस। और रात की सुबह हो रही है भाई अपनी बाइक की राइड पे। और थोड़ा सा हम टहलने के लिए जा रहे थे, तो सोचा एक छोटा सा ब्लॉग ही बना लेते हैं। बाकी गाइस अभी फ्यूल अप भी कम है, फ्यूल अप भी करवाना पड़ेगा मुझे। अभी थोड़ा सा हम चलते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या सीन होने वाला है। भाई साहब मॉर्निंग में तो और बाइक को चलाने का मजा ही अलग है भाई। प्यारी ठंडी ठंडी हवा और प्यारा वेदर तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है भाई। आगे गाइस अभी चढ़ते हैं थोड़ा मेन रोड पे, उसके बाद देखते हैं क्या ही सीन होता है भाई। मजे है भाई। बाइक भगाने के तो अलग ही मजे हैं भाई। भाई साहब क्या ही कटिंग हो रही है भाई। तो फिलहाल सुबह का टाइम है, लोग सिटी पर जा रहे हैं। थोड़ा सा देखना पड़ेगा क्योंकि जो अंकल लोग होते हैं ना कहीं भी घुमा देते भाई। गाइस जिंदगी के तो मजे इसी में है भाई। जिंदगी के मजे तो इसी में है भाई। सुबह की राइड और सुबह का सुकून और अपने साथ अपनी बाइक। भाई बहुत मज़ा आ जाता है भाई सुबह का टाइम। भाई हट जाओ। भाई साहब क्या बाइक भग रही है भाई, कोई कमी नहीं भाई। पावरफुल है भाई। जो डर गया वो कर गया भाई। कि वो लोग मना करते भाई मत चलाओ, ऐसे मत चलाओ, ये मत करो, वो मत करो। भाई अकेले में ज़्यादा ही मजा आता है मुझे। बेफिक्र भगाते हैं भाई। बाकी भाई देखते हैं क्या ही सीन होता है। कुछ दिनों से भाई जिंदगी के लगे पड़े हैं भाई, मैं क्या ही बोलूं। बहुत ज़्यादा लगे पड़े हैं भाई, बहुत ज़्यादा। अभी ना फ्यूल अप भी कराना पड़ेगा भाई मुझे तो। लेवल भी लो हो रखा है। भाई मजे। जिंदगी के मजे हैं भाई, मजे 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 मजे। आज हम फिर से वहीं तक राइड करने वाले हैं भाई। जहाँ तक पिछली बार राइड करने गए थे वहीं तक। देखते हैं क्या ही सीन होने वाला है भाई। क्या हुआ भाई, ऐसे ही मिल जाए ना भाई, मैं पूरा खत्म कर दूं बाइक का स्पीड।
साफ क्लियर हो जाती है। क्या ही बोले भाई। ओ माय गॉड, ये देखो बुलेट राजा। भाई साहब क्या ही क्रेजी सीन हो रखा है भाई। चाचा कहाँ बीच में घूम रहे हो यार। बुलेट समझ रहे हो भाई, बुलेट को गई तेरी बुलेट भाई। चचा भगो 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 चचा। अरे रुक जाना चचा, रुक जाना। ब्लॉग में नोटिस करिएगा भाई, एक चीज़ जो मैं ज़्यादा बोलता हूँ आप लोग नोटिस करके गाइस कमेंट करिएगा मैं क्या ज़्यादा बोलता हूँ भाई। बोलो आप लोग को पता है मैं क्या ज़्यादा बोलता हूँ भाई। अब तो आप लोग समझ ही गए होंगे, गाइस कमेंट करिएगा भाई। का स्टोरेज है, देखते हैं भाई फिर स्टोरेज करते हैं। ओ भाई साहब, ओ माय गॉड, देखते हैं क्या ही क्रेजी सीन होने वाला है। अभी के लिए तो फिलहाल चलते हैं गाइस। ये कौन सी जा रही है भाई? सुजुकी गिक्सर। निकालो निकालो चचा निकालो। उस दिन का ब्लॉग ना यहीं तक एंड हो गया था। आज हम जाने वाले चौकी तक, आगे हाँ गुड़म्बा चौकी पड़ती है, आज हम वहाँ तक जाने वाले। भाई साहब क्या कटिंग मारी थी भाई, लोग भी हैरान हो गए होंगे वहाँ पे, क्या था भाई। देख रहे हो पटाखे फट रहे एकदम। पटाखे फट रहे एकदम भाई। गुड मॉर्निंग गाइस। आज ना बहुत ज़्यादा भीड़ लगी है भाई, क्या हुआ? अच्छा यहाँ पे लोग ना काम के लिए आते हैं, जो कि मतलब यहीं से काम पे वापस चले जाते हैं। मतलब कुछ लोग आते हैं जो इनको लेके वापस काम पे चले जाते हैं। बाकी यार आगे नहीं जाएंगे हम, यहीं से यू टर्न लेते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या ही सीन होने वाला है। अभी के लिए तो फिलहाल इधर ही चलेंगे। कहाँ से जाना होगा यार? चचा बढ़ाओ, आगे पीछे कुछ करो। चचा आगे बढ़ाओ। देख रहे हो भाई कितनी जनता है आज यहाँ पे। नहीं भैया चचा, ओ भाई बुलेट वाले भैया देख रहे हो क्या भगा रहे थे भाई।
स्टोरेज कम बचा है भाई। फिलहाल अभी स्टोरेज देख लेते हैं है भी या नहीं है, मैं भी आगे क्लियर कर लेंगे थोड़ा सा। भाई साहब सर जी भी बहुत गंदा चला रहे हो आप।